بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين. کتاب ریاض الصالحین میں آج ہمیں جس باب کا آغاز کرنا ہے اس کا عنوان ہے باب فی الامر بالمعروف والنہی عن المنکر، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا بیان. یہ دو اصطلاحات قرآن مجید کی بہت اہم اصطلاحات ہیں اور بہت سی جگہوں پر یہ ایک جوڑے کی شکل میں آئی ہیں. نیکی اور بدی کے لیے قرآن مجید میں بہت سی اصطلاحات استعمال ہوئی ہیں، خیر اور شر، حسنہ سیئہ، نیکی کے لیے عمل صالح، گناہوں کے لیے ذنب کا لفظ بھی آیا ہے، اسم کا لفظ بھی آیا ہے. لیکن یہ بہت اہم اصطلاح ہے معروف اور منکر. معروف کا مطلب یہ ہے کہ ہر وہ چیز جو جانی پہچانی ہے، جو شریعت جس چیز کو اچھا کہتی ہے، جس کو خوشنما کہتی ہے، جس کو عمدہ کہتی ہے، انسان کی فطرت بھی جس کو قبول کرتی ہے اور ایک نارمل انسانی سماج بھی جن چیزوں کو اپنے اندر اپناتا ہے، اختیار کرتا ہے، اس کو معروف کہا جاتا ہے. اور اس میں خاص بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ، چونکہ ظاہری بات ہے انسان کا خالق بھی اللہ ہے اور پیغمبروں کو بھیجنے والا اور وحی نازل کرنے والا بھی اللہ ہے، تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے کہ اس کے اندر خیر و شر کا شعور رکھا ہے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، تقوی اور فجور کا علم انسان کے اندر الہام ہوا ہے، اس کی فطرت میں ہے. تو جن چیزوں کو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن سے منع کیا ہے، جن سے کو برا کہا ہے، وہ چیزیں ہیں کہ جس کو انسان کی فطرت بھی جن سے ابا کرتی ہے، انکار کرتی ہے. اور جن چیزوں کے بارے میں کہا ہے کہ ان کو اختیار کرنا ہے، یہ بھلائی ہے، یہ اچھائی کی باتیں ہیں، انسان کی فطرت بھی ان کو لپک کر قبول کرتی ہے. تو اسی لیے معروف اور منکر یہ بہت اہم اصطلاحات ہیں. اور ہم دیکھیں گے قرآن مجید کی کچھ آیات بھی امام صاحب نے نقل کی ہیں اور بہت سی روایتیں نقل کی ہیں اس موضوع پر. پہلی آیت بہت مشہور ہے، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 104، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولتکم منکم امۃ یدعون الی الخیر ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اور چاہیے کہ تم میں ایک جماعت ہو، ایک گروہ ایسا ہو جو خیر کی طرف دعوت دے، قرآن کی طرف دعوت دے، اسلام کی طرف دعوت دے، دین کی طرف دعوت دے. وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ، اور وہ بھلائی کی تلقین کرے، بھلائی کا حکم کرے، بھلائی کا مشورہ دے، بھلائی کو تجویز کرے. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور جو برائی سے روکے، برائی سے رکنے کا مشورہ دے، اس کی تجویز کرے. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے. اور قرآن مجید میں جہاں بھی فلاح کا لفظ استعمال ہوتا ہے اس سے مراد اخروی فلاح ہے، جو اصل فلاح ہے انسان کی، جو انسان کی اصل کامیابی ہے. اس طرح فرمایا نے کہ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز، جس کو جہنم سے کھینچ کے بچا لیا گیا، دور کر دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، تو وہ شخص ہے جو فائز المرام ہے، وہ شخص ہے جو کامیاب ہے، وہ شخص ہے جو کامران. تو کہا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تم فلاح پاؤ تو اس کی شرط کیا ہے کہ خیر کی طرف دعوت دو، نیکی کا حکم دو، نیکی کو تجویز کرو اور برائی سے روکو. آگے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 110 ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم خیر امت ہو، تم بہترین امت ہو، تمہیں لوگوں کے لیے نکالا گیا ہے، لوگوں کی ہدایت کے لیے، لوگوں کو اللہ سے جوڑنے کے لیے تمہیں نکالا گیا ہے. باقی قومیں ہوتی ہیں، ان کے اپنے ایمبیشنز ہوتے ہیں، ان کے اپنے مشن ہوتے ہیں، لیکن تمہارا کام کیا ہے، تم اللہ کے گواہ ہو اس زمین پر اور تمہیں لوگوں کو اللہ سے جوڑنا ہے. مجھے کہا نا کہ ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے، جام رہے. تو کہا کہ تم ایک بہترین امت ہو، تمہاری خیریت اس میں ہے کہ تمہیں لوگوں کے لیے نکالا گیا ہے. تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم لوگوں کو نیکی کی طرف بلاتے ہو، نیکی کی دعوت دیتے ہو، معروف کا حکم دیتے ہو، وتنہون عن المنکر،
और बुराई से रोकते हो। तो इस उम्मत की खैरियत इसी में है, ये उम्मत खैर उम्मत इस शर्त पर है अगर वो अपना ये काम करे, अगर वो लोगों को नेकी की तलकीन करे और बुराई से रोके। और अगर ये उम्मत ये काम नहीं करती, अपना ये असल वजीफ़ा छोड़ देती है, ना सिर्फ ये कि दूसरों को खैर की दावत नहीं देती बल्कि ख़ुद भी खैर अपनाने से एराज करती है, ना सिर्फ ये कि दूसरों को बुराई से रोकती नहीं बल्कि ख़ुद बुराइयों में मुलव्वस हो जाती है, तो वो अपनी खैरियत खो बैठती है। और फिर ज़ाहिरी बात है अल्लाह के यहाँ जो उसको मकाम मर्तबा है वो उसका नहीं रहता। तो फरमाया कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम्हें लोगों के लिए निकाला गया है, तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और बुराई से रोकते हो। फिर सूरह आराफ़ की आयत नंबर 199 है, इसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वाहिद के सीगे में ख़िताब करते हुए फरमाया, खुज़िल अफ़वा वअमुर बिल उर्फ़ी वअअरिज़ अनिल जाहिलीन। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अफ़ दरगुज़र का मामला कीजिए और भलाई का हुक्म दीजिए। वअमुर बिल उर्फ़, वो चीज़ें कि जो भली हैं जो मारूफ़ हैं उसका हुक्म दीजिए। वअअरिज़ अनिल जाहिलीन, और ये लोग के जो आपसे उलझ रहे हैं, ये जो लोग आपको बरगश्ता करना चाहते हैं, आपको गुस्सा दिलाना चाहते हैं, ए नबी इन जाहिलों से एराज़ कीजिए। ये तो जज्बाती लोग हैं, ये तो चाहते हैं कि आपको उलझाएं। तो ए नबी आप अफ़ दरगुज़र से काम लीजिए, आप अपना काम कीजिए। आपका काम क्या है? भलाई का हुक्म देना, मारूफ का हुक्म देना और इन जाहिलों से एराज़ कीजिए। फिर सूरह तौबा की आयत नंबर 71 है, वलमुमिनून वलमुमिनात बादुहुम औलिया उबाद। अहले ईमान मर्द और अहले ईमान औरतें, ये आपस में एक दूसरे के वली हैं, इनका ताल्लुक आपस में विलायत का है, मोहब्बत का है। ये क्या करते हैं? यअमुरून बिल मारूफ वयनहून अनिल मुनकर। ये एक दूसरे को भलाई की तलकीन करते हैं और एक दूसरे को बुराई से रोकते। तो अहले ईमान का कि जो आपस में विलायत का ताल्लुक है, जो मोहब्बत का ताल्लुक है, उसका सबसे बड़ा तकाजा क्या है? कि वो एक दूसरे को नेकी की तलकीन करें और बुराई से रोकें। इसी सूरह तौबा में कुछ आगे जाकर मुनाफिकों का तस्करा है कि वल मुनाफिकून वल मुनाफिकात बाज़ुहुम मिन बाज़। मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें ये एक दूसरे में से हैं। ये क्या करते हैं? यअमुरून बिल मुनकरी वयनहून अनिल मारूफ। ये उल्टा करते हैं, ये हुक्म देते हैं मुनकरात का, बुराइयों का, बुरी चीज़ों का, और ये रोकते हैं नेकियों से। तो अहले ईमान कौन होते हैं? अहले ईमान की वह अलामत ये है कि वह एक दूसरे को भलाई की तलकीन करते हैं और एक दूसरे को बुराई से रोकते हैं। फिर सूरह मायदा की आयत नंबर 78 है, लुइनल्लज़ीन कफरू मिन बनी इसराइल अला लिसान दाऊद व ईसा इब्न मरियम। लानत की गई उन लोगों पर जिन्होंने कुफर किया बनी इसराइल में से सैयदना दाऊद और सैयदना ईसा इब्न मरियम अलैहिमुस्सलाम की ज़बान से। ज़ालिक बिमा असौ व कानू यातदून। ये लानत इस वजह से की गई कि इन्होंने नाफरमानी की और ये हद से गुजरने वाले थे, ये सरकशी करने वाले थे। और उनकी नाफरमानी और सरकशी क्या थी? कानू ला यतनाहौना अन मुनकरिन फालू। वो एक दूसरे को जो वो बुराइयाँ कर रहे थे उस पर एक दूसरे को रोकते नहीं थे, एक दूसरे को मना नहीं करते थे। तो कहा कि सबसे बड़ी सरकशी क्या है? एक सरकशी तो ये है कि इंसान गुनाहों में मुलव्वस हो जाए, और दूसरी ये है कि लोग एक दूसरे को गुनाहों पर रोकना छोड़ दें। तो कहा कि इन पर लानत की गई, सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़बान से, सैयदना मसीह अलैहिस्सलाम की ज़बान से इन पर लानत की गई कि ये आपस में एक दूसरे को बुराइयों से रोकते नहीं थे। और आगे वो रिवायत भी आ जाएगी कि उनका मामला ये था कि एक साहब किसी बुराई में मुलव्वस होते थे, दूसरा शख्स उसको रोकता था, मना करता था, लेकिन वो बाज नहीं आता था, फिर रोकता था, फिर बाज नहीं आता था, लेकिन ये रोकना उसको उससे अलहदा नहीं करता था, वो उसके साथ खाना पीना उठना बैठना जारी रखता था। तो एक वक्त वो आया कि अल्लाह ताला ने उन सब के दिलों को एक जैसा कर दिया, वो उन्हीं में रल मिल गए, और जो रोकने वाले थे वो भी आहिस्ता आहिस्ता उस बुराई में मुलव्वस हो गए। तो कहा कि ये जो मामला है कि ये एक दूसरे को बुराई से नहीं रोकते थे, इस वजह से वो मलऊन करार पाए, उन पर लानत की गई अल्लाह के नबियों की ज़बान से। लबीसा मा कानू यफालून, बहुत ही बुरा अमल है जो ये करते हैं। इसके बाद सूरह कहफ़ की आयत का एक टुकड़ा है, वकुलिल हक्कु मिर रब्बिकुम फमन शा फलयुमिन वमन शा फलयकफुर। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके फरमाया, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए
कि ये हक है तुम्हारे रब की तरफ से। फमन शाह फल युमिन वमन शाह फल यकफुर, अब जो चाहे ईमान ले आए और जो चाहे कुफर करे। अब अमर बिल मारूफ और नहीं मुनकर के बाब में इमाम नवी अलैहि रहमा इस आयत को लेकर आए हैं कि अल्लाह के रसूलों का काम भी यही है और उनके वारिसों का, उलमा का और दीन के दाइयों का काम भी यही है कि वो हक को बिला कमोकाश्त बयान करें, मुदाहनत न करें। बस दीन ये है, ये भलाई है ये बुराई है, उसको वाज़े कर दें, अब जो चाहे ईमान लाए और जो चाहे कुफ्र करें। फिर आगे सूरह हिजर की आयत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही को मुखातब करके फरमाया, फसदा बिमा तुमर, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस चीज़ का आपको हुक्म दिया गया है उसको पूरी वजाहत से और खोल कर और बिल्कुल वजाहत से उसको बयान कीजिए। एक वक्त वो होता है हर नबी की दावत में कि जब उसको कहा जाता है कि अभी आप अपने करीबी सर्कल में दावत दें, करीबी लोगों को दावत दें, दावत में इख़फ़ा से काम लें। इस तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया कि वह अनज़िर आशीरतकल अकरबीन, ए नबी आपके जो कराबतदार हैं, जो आपके करीबी अजीज़ हैं, आप उनको ख़बरदार करें। लेकिन कहा कि अब वो वक्त आ गया है कि अब आप हांके पुकारिए, अब आप लोगों में सरेआम ये दावत दीजिए, जो चीज़ आपको हुक्म दिया गया है उसकी खुलेआम दावत दीजिए। तो दीन के दाइयों का काम भी यही है कि वो खुलेआम दीन की दावत दें, कोई उसमें कंप्रोमाइजिंग अंदाज ना हो, उसमें कोई दीन की बात छुपाने का अंदाज ना हो, बल्कि खुल के बात करें। जो बुराइयां हैं माशरे के अंदर उस पर बहुत भरपूर तनकीद करें, जो नेकियां हैं उसको उभारने की कोशिश करें। फिर सूरह आराफ की आयत 165 है, फअंजैनल्लज़ीन यनहून अनिस्सू व अखज़नल्लज़ीन ज़लमू बिअज़ाबिन बईसिन बिमा कानू यफ़सुकून। ये वो मशहूर वाक़े की तरफ इशारा है जो सूरह आराफ में बयान हुआ है कि यहूद के यहाँ आपको मालूम है कि सब्त का दिन था, हफ्ते का दिन था, और उस दिन हर तरह की माशी एक्टिविटी मना थी। तो अल्लाह ताला ने एक बस्ती का तस्करा है कि जो समुंदर के पास थी, और होता ये था कि हफ्ते का दिन था उस दिन जो है वो मछलियाँ बहुत आती थी अटखेलियाँ करती हुई साहिल पर, और जब दूसरे दिन होते थे उस तरह नहीं आती थी, और उनको मना किया गया था कि हफ्ते के दिन उन्होंने शिकार नहीं करना, कोई माशी एक्टिविटी नहीं करनी। तो उन्होंने एक हीला किया और वो ये करते थे कि हफ्ते के दिन वो जो है वो उन्होंने नालियाँ सी बना ली थी, और उसके बाद आगे जो है वो होता ये था कि वो मछलियाँ आती थी और आकर जो है वो आगे हौज में जमा हो जाती थी और अगले दिन जाकर उसको पकड़ लेते थे। गोया एक हीला किया, शरीयत से मजाक किया। तो वो जो बस्ती थी वो तीन लोगों पर, तीन गरोहों पर तकसीम हो गई। एक गरोह तो वो था जो इस बुराई में मुलव्वस हो गया, दूसरा गरोह वो था कि जो मुलव्वस भी नहीं था और लोगों को रोकता भी था, मना भी करता था, और तीसरा गरोह वो था कि जो बुराई में मुलव्वस भी नहीं था लेकिन रोकता भी नहीं था, और वो कहता था उन लोगों से, वह इस कालत उम्मतुम मिनहुम लिमा तईदून कौमन अल्लाहु मुहलिकुहुम औ मुअज़्ज़िबुहुम अज़ाबन अलीमा, कि जब एक गरोह कहता था कि तुम ऐसे लोगों को क्यों रोकते हो, क्यों मना करते हो, क्यों वास करते हो, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने तय कर दिया है कि अल्लाह इनको हलाक कर देगा, अल्लाह इन पर बहुत शदीद अज़ाब लेकर आएगा। वो जो मना करने वाले थे उन्होंने क्या कहा कि माज़िरतन इला रब्बिकुम, ये हम किस लिए कर रहे हैं, ताकि अपने रब की जनाब में हम उज़र कर सकें कि अल्लाह हमने रोका था, हमने मना किया था। तो आज भी मामला यही है कि बुराई इतनी आम हो चुकी है, इतनी फैल चुकी है कि हम उसको रोकने से भी कतराते हैं, और हमने समझ लिया है कि लोगों ने बास तो आना नहीं, रुकना तो नहीं है, तो हम क्यों अपने आप को ख़राब करें, क्यों नक्कू बने, क्यों बदनाम हों। तो वहाँ पर भी यही हुआ। तो कुरान मजीद ये कहता है कि फिर बचाया हमने किसको, फअंजैनल्लज़ीना यनहूना अनिस्सू, तो हमने बचाया, हमने नजात दी उन लोगों को जो बुराई से रोका करते थे, जो बुराई से मना करते थे, व अख़ज़नल्लज़ीन ज़लमू, और हमने पकड़ लिया उन लोगों को जिन्होंने ज़ुल्म किया, बिअज़ाबिन बईसिन, बहुत बड़े अज़ाब, बहुत दर्दनाक अज़ाब से, बिमा कानू यफ़सुकून, बसबब उस नाफरमानी के जो वो करते थे। तो अगर हम भी चाहते हैं कि अल्लाह की पकड़ से इस दुनिया और आखिरत में बचें, तो हम पे लाजिम है कि हम नेकी का हुक्म दें और बुराई से रोकें। एक रिवायत पढ़ लेते हैं जो बहुत मशहूर रिवायत है, अन अबी सईद अल-खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क़ाल, समेत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुग़य्यिरहु बियदिह, फइन लम यस्ततिअ फबिलिसानि, फइन लम यस्ततिअ फबिक़ल्बिह, वज़ालिक अज़अफ़ुल ईमान। सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस रिवायत के रावी हैं, वो फरमाते हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना,
मन रहा मिनकुम मुनकरन, तुम में से जो शख्स भी किसी मुनकर को, किसी खिलाफ शरीयत चीज़ को देखे, फल युगैर हो बियदी, तो उस पर लाजिम है कि वो उसको कुव्वत से, हाथ से बदल दे, उसका इजाला कर दे। फ़ैलम यस्तते, अगर कुव्वत से, हाथ से उसका इजाला करना, उसको बदलना उसकी इस्तेतात नहीं है, उसकी मकदरत नहीं है, फ़बिलिसानी, तो ज़बान से उसको बुरा भला कहे, उसकी मजम्मत करे, उसका बुरा होना उन लोगों पर वाज़े करे। फ़ैलम यस्तते फ़बिकल्बी, और अगर ज़बान से मजम्मत करना भी मुमकिन नहीं है, अगर ज़बान से रोकना भी मुमकिन नहीं है, तो फिर दिल में उसको बुरा जाने। वज़ालिक अदअफुल ईमान, और ये ईमान का कमज़ोर तरीन दर्जा है। इस रवायत का बैकग्राउंड भी सही मुस्लिम में एक जगह रिवायत हुआ है कि मरवान जो बनू उमैया का एक खलीफा था, एक आमिल था, उसने ये रीत पहली मरतबा डालने की कोशिश की कि ईद के दिन उसने कोशिश की कि वो खुतबा नमाज से पहले दे। जुमे के दिन सुन्नत क्या है कि पहले खुतबा होगा उसके बाद नमाज पढ़ी जाएगी, जबकि ईदैन में मामला ये है कि पहले नमाज पढ़ी जाएगी उसके बाद खुतबा होगा। अब ज़ाहिरी बात, ये हुक्मरान थे, इनका किरदार वो नहीं रहा था, इनके हालात वो नहीं रहे थे, तो जब ये नमाज पढ़ाने के बाद खुतबा देते थे ईदैन में, तो लोग चले जाते थे, लोग इनकी बात नहीं सुनते थे। तो ये आगे बढ़ा और उसने आगे बढ़कर नमाज से पहले, यानी ईद की नमाज से पहले जो है खुतबा देने की कोशिश की, तो एक साहब ने उनका दामन पकड़ लिया और कहा कि ये सुन्नत के ख़िलाफ़ है, तो उसने झटक दिया, उसको कहा कि तुम छोड़ो इस बात को, इसका अब कोई महल नहीं है इस बात करने का। तो उस मौके पर सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस साहिब से कहा कि तुम्हारा जो ज़िम्मा था, जो तुम्हारे ऊपर ज़िम्मेदारी थी, तुमने वो अदा कर दी, तुमने मुनकर से रोक लिया। और वो फिर उसके बाद ये रिवायत सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पढ़ के सुनाई कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब भी तुम में से कोई शख्स किसी मुनकर को देखे तो कुव्वत से रोके। ज़ाहिरी बात है कि उमूमी सतह पर तो ये काम रियासत का है, पूरे समाज की हद तक तो ये अमल जो है हुक्मरानों को है, इसीलिए ये बात कही गई है कि वो लोग के जिनको हम ज़मीन में तमक्कुन अता करें, उनकी सबसे बुनियादी ज़िम्मेदारी क्या है कि नमाज का निज़ाम कायम करें, इताए ज़कात का निज़ाम कायम करें, और नेकी की तलकीन करें और बुराई से रोकें। लेकिन इसके साथ साथ हर इंसान के मुख्तलिफ दायरे होते हैं, कुछ जगहों पर जैसे इंसान कोई घर है तो वहाँ वो इंचार्ज है, वहाँ उसको कुव्वत व सुल्तान हासिल है, तो वहाँ उस पर लाजिम है कि वो बुराई को ताकत से रोके, कुव्वत से रोके। और जहाँ उसका इख्तियार नहीं है, यार दोस्तों में, महल्ले में, या तो ये एक अथॉरिटीज़ को बताए ताकि वो कुव्वत से उसको रोक सके, या ज़बान से उनको बुरा कहे, ज़बान से मजम्मत करे, लोगों को नसीहत करे, लोगों को रोके। और अगर सूरत हाल ऐसी पैदा हो जाए किसी इंसान के लिए कि इंसान जो है ना कुव्वत से रोक सके, ना ज़बान से बुरा कह सके, तो फिर आखिरी दर्जा क्या है कि उसको दिल में बुरा जाने। और दिल में बुरा जानने का मतलब क्या है कि ना तो उसमें मुलव्विस हो, ना अपनी मौजूदगी उस पर गवारा करे। यानी इंसान अगर बुराई के माहौल में मौजूद है तो इसका एक मतलब ये भी है कि वो उस बुराई को दिल से भी बुरा नहीं समझता। इसीलिए एक साहब ने, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने ये बात कही कि वो हलाक हो गया वो शख्स जिसने नेकी का हुक्म नहीं दिया और बुराई से रोका नहीं। तो सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने कहा कि नहीं, असल में हलाक हो गया वो शख्स कि जिसने दिल में भी नेकी को नेकी ना जाना और बुराई को बुराई के तौर पर महसूस ना किया। ये आखिरी दर्जा है कि इंसान के अंदर भलाई और बुराई का एहसास ही ख़त्म हो जाए। इस तक क़ुर्ब क़यामत की बहुत सी रिवायतें आती हैं, वहाँ ये आता है कि बुराई इतनी आम हो जाएगी, ला यारिफून मारूफन वला युनकिरून मुनकरन, वो किसी भलाई को भलाई नहीं समझेंगे, किसी मुनकर को मुनकर नहीं समझेंगे, बल्कि होगा क्या कि मुनकर मारूफ बन जाएगा और मारूफ मुनकर बन जाएगा। तो इस रिवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि अगर बुराई का बुरा होना दिल में भी नहीं है, उसका एहसास नहीं है, उससे कराहत नहीं है, दिल में कोई घुटन नहीं है, तो फरमाया कि ज़ालिक अज़ाफुल ईमान, ये ईमान का कमज़ोर तरीन दर्जा है कि दिल में बुरा जानो। और अगर दिल में भी बुरा नहीं जानते तो अगली रिवायत में हम पढ़ेंगे वलैसा वरा ज़ालिक मिनल ईमान हब्बतु खर्दल, उसके बाद तो फिर ईमान राई के ज़र्रे के बराबर भी बाकी नहीं रहता। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि हम नेकी का, हमें तौफीक दे कि हम नेकी का हुक्म दें और बुराई से रोकें।